दोस्तों नमस्कार, जय हिंद। मैं बिपिन रावत विज्ञान टेक चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों अभी तो कुछ दिन से सरसों के मंडी के बारे में ही वीडियो बना रहे थे, लेकिन आज मेरे को क्या है काफ़ी दिनों से हमारे कुछ भाई लोग गियर बॉक्स के बारे में, एक्सपेलर के बारे में कह रहे थे कि सर अब एक्सपेलर का काम के बारे में कुछ नई जानकारी दे रहे हैं, कुछ बताइए। कई ऐसे भाई लोग हैं जिनका कह रहा है कि बॉडी में अटैच हो जाता है गियर, बॉडी काटता है, जिनका सिंगल गियर का एक्सपेलर है। लेकिन देखिए दोस्तों, हमारा जो है 6 गियर का एक्सपेलर है। मैं आपको एक चीज़ का जानकारी दे देता हूं कि अगर आपके बॉडी में अटैच हो रहा है एक्सपेलर का प्रॉब्लम को लेकर के, अगर कोई भी समस्या आता है तो मेरे व्हाट्सएप पे जुड़ा कीजिए और साफ वीडियो बना के भेजा कीजिए। कई भाई लोग गियर बॉक्स के अंदर का जब वीडियो देता है ना, बिल्कुल अंधेरा जैसा लगता है, जिसमें जो कंप्लीट है ना वो जानकारी नहीं मिल पाता है। जो भी तकलीफ होता है आपके एक्सपेलर में, जो भी समस्या है ना, उसका साफ थोड़ा वीडियो बना करके भेजा कीजिए। जो भी कोई प्रॉब्लम आ रहा है, अगर बार बार बेरिंग टूट रहा है या आवाज़ चेंज हो रहा है, अगर ज़्यादा आवाज़ चल रहा है, भारी चल रहा है, कई भाई लोगों का गियर क्या भारी चलता है, जो डबल गियर में होता है उसमें भारी चलता है, तो भी देखिए वो भी दिक्कत होता है, बॉडी हिट हो जाता है, बॉडी कटता है, बेरिंग बार बार टूटता है। तो ये सब चीज़ का समस्या जो होता है ना दोस्तों, देखिए अगर ध्यान नहीं रखिएगा, अगर पुराना एक्सपेलर हो जाता है या एक्सपेलर के अगर गियर बॉक्स के अंदर ऑयल नहीं है तो भी ऐसा दिक्कत आता है। कई भाई लोग देखता हूँ मैं बॉडी खोल करके चलाते हैं ऐसे, उसमें कोई ऑयल का मतलब नहीं रहता है, जबकि गियर बॉक्स का मतलब ही होता है उसके अंदर ऑयल होना चाहिए। अब देख लीजिए मेरे पास जो है सब चीज़ का परफेक्ट काम होता है। देखिए ये बेहतर बात है कि हमारे जो एक्सपेलर में गियर लगता है, आपके पास जो भी लगता होगा साइज़ का कमेंट कीजिएगा। और मेरा जो इसका जो बोर होगा वो 87 का होता है बोर हमारा। इसका अलग अलग एक्सपेलर का अलग अलग साइज़ है, हर एक्सपेलर में एक जैसा नहीं लगता है, आप लोगों के पास साइज़ अलग होगा, लेकिन प्रोसेस जो होता है दोस्तों सेम होता है एक्सपेलर में। देखिए 87 mm का बोर है हमारा गियर का, और कई सारे देखिए गियर है मेरे पास, कई सारे गियर हैं, एक नहीं कई सारे गियर हैं हमारे एक्सपेलर का पड़ा हुआ रहता है। हम लोग एक्स्ट्रा माल बहुत ज़्यादा रखते हैं क्योंकि काम रुकना नहीं चाहिए हम लोगों का मिल का, क्योंकि मिल का अगर काम रुक जाता है दोस्तों तो कमाई नहीं होता, कंपनी को नुकसान जा होता है। तो सामान तो लगना ही है, तो सामान एक्स्ट्रा ला करके रखते हैं। और एक चीज़ और आपको जानकारी देता हूँ मैं, आप लोगों के पास जैसे कई भाई लोग कहता है कि होजिंग के पीछे साइड से भी ऑयल लीकेज करता है, कई भाई लोगों का गियर बॉक्स से ऑयल लीकेज करता है, कई भाई लोगों का क्या होता है कि जो साइड की जो टोपी होती है उसमें से गर्म बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है दोस्तों। तो ये सब चीज़ होता है ना, देखिए अगर प्रॉपर काम नहीं होगा ना तो ये सब चीज़ होता ही रहता है। अब मेरे पास जो हो रहा है, देखिए मैं कह रहा हूँ, अब मेरा क्या पता आपके पास इस साइज़ का है या नहीं है, इसलिए मैं आपको दिखा नहीं रहा हूँ कम्प्लीटली, क्या बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो जाता है। एक गियर बॉक्स को सेट करने में करीबन मान चलिए कि 1 से 1.5 घंटा टाइम लग जाता है, तो इसलिए मैं आपको काट काट के दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे जो है टॉपी का जो होता है, साइड डमरू की जो होती है उसकी बेरिंग चेंज हो रहा है, इसका कौन निकाल रहा है देखिए लड़का। तो इस तरह का जो है रिपेयर होता है बेरिंग। ये बेरिंग जो होता है ना दोस्तों, देखिए ये 6317 का नंबर का बेरिंग है हमारा, और ये बेरिंग जो होता है ये जल्दी बेरिंग टूटता नहीं है। ज़्यादा जो बेरिंग टूटता है वो टेपर वाली टूटती ज़्यादातर, खड़ी वाली बेरिंग ज़्यादा टूटता नहीं है, क्योंकि इसका एक अलग हिसाब का सेट होता है। और अधिकतर बेरिंग जब भी टूटता है जब उसमें या तो कोई झटका लगता है या इसका कौन चेंज नहीं करता है कई भाई लोग, या तो सापट में बल है, यही सब चीज़ों की वजह से बेरिंग टूटता है। अगर ये सब चीज़ सही है तो बेरिंग जल्दी नहीं टूटेगा। और मैं अभी आप इसके साथ साथ मैं आपको वर्म सेटिंग की भी जानकारी दे दूंगा। देखिए इस तरीके से सेट देखिए करते हैं हम लोग, देखिए परफेक्ट सेट होना चाहिए, कहीं ये नहीं जो कोई यहाँ ये लग गया वहाँ लग गया, ये नहीं, बराबर सब चीज़ बैठना चाहिए, तभी जा करके सब सही होता है, नहीं तो फिर वही आवाज़ आएगा, वैसे होगा सब। बेरिंग देखिए, सीट देखिए। तो अभी मैं आपको एक बार वर्म सेटिंग के बारे में थोड़ी जानकारी और दे देता हूँ। अभी ये गियर बॉक्स का आप लोगों के पास अगर कोई भी प्रॉब्लम है एक्सपेलर को लेकर के, आप निश्चिंत होकर के मेरे व्हाट्सएप पे जुड़ करके जानकारी ले सकते हैं। और मैं आपसे दोबारा कहता हूँ कि दोस्तों जो भाई लोग नहीं जुड़ते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लिया कीजिए। आपके एक्सपेलर के संबंधित जो भी कोई प्रॉब्लम हो रहा है, या सरसों का या तेल का खल के बारे में जो भी कुछ जानकारी चाहिए, जैसे मैं वीडियो बना ही रहा हूँ और आगे आप लोगों को भी जानकारी देता रहूँगा। अगर प्रॉब्लम हो रहा है कोई चीज़ में तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, जिसे अर्जेंट में जानकारी चाहिए वो मेरे व्हाट्सएप पे जुड़ जाया कीजिए। दोस्तों देख लीजिए ये मेरा वर्म सेटिंग का जो काम हो रहा है यहाँ पे, और वर्म निकाला नहीं हूँ, ये क्या जाम हो गया था, गियर बॉक्स जब टूट गया, गियर आवाज़ आ गया तो इसको चलाया नहीं, इसकी वजह से ये जाम हो गया था। तो इसका जाम तोड़ करके वापस इसको थोड़ा सा ये नाई वाल अगर लगा करके इसको सेट कर रहा हूँ। आपको बता दूं मैं जानकारी के लिए आपके लिए कि ये 12 बोल्ट का एक्सपेलर है हमारा, और 48/7 की चैम्बर साइज है इसकी। दोस्तों हमारे जो कंपनी का एक्सपेलर है ये सब पिराई कंपनी की एक्सपेलर है, एक है इसमें डायमंड की अलग जो 48/9 में है। और इस तरह से देखिए हमारे एक्सपेलर का वर्म सेटिंग होता है। देखिए ये चला हुआ है, ऐसा नहीं कि मैं अभी डाला हूँ, ये पुराना सेटिंग है, देखिए चमक से आपको पता चल जाएगा।
जो चला हुआ रहता है उसकी अलग ही चमक रहती है, ऐसा लगता है पूरा स्टील है, देख लीजिए। और आप लोग जो कमेंट करते हैं सर क्या हम लोग बिना रिवर्स का चलाते हैं, आप खुद ही देखिए 3 रिवर्स लग रखे हैं हमारा वो एक्सपेलर का वर्म सेटिंग में, और वो भी आप देख लीजिए 9 इंच का वर्म जो है रिवर्स है इसमें। अब आप समझ सकते हैं कि 9 इंच का रिवर्स का मतलब क्या होता है। उसके बाद प्रेसिंग भी देखिए, कॉलर भी देखिए, मेरा हर चीज़ देखिएगा। हम आप लोगों को जब जानकारी देते हैं जब व्हाट्सएप पे, तो आप लोग कहते हैं कि सर नहीं हम तो हमारा मोटर लोड लेता है, हमारे ये होता वो होता। देखिए हर चीज़ जो है ना हम अपने एक्सपेलर में करते हैं, और जो मेरा एक्सपेलर का रिजल्ट आता है ना वही चीज़ मैं आप लोगों को सही जानकारी देता हूँ, ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो सके। लेकिन आप लोग क्या करते हैं दोस्तों, इतनी जानकारी देने के बाद भी उसी तरह का पुराना काम करते हैं। किसी और लोकल मिस्त्री के कहने की वजह से अपना एक्सपेलर को बार बार खोलते हैं दिन में और 4 बार बंद करते हैं। तो इस तरह से जो है आप लोगों का प्रॉब्लम बना ही रहता है। कंप्लीट देखा कीजिए कि किस तरह से हम लोग अपने एक्सपेलर का रिपेयर करते हैं, क्या क्या जो चीज़ कैसे करते हैं। छोटी छोटी चीज़ों का अगर ध्यान नहीं रखते हैं, अब ये जो कपड़े लगाने का क्या मतलब होता है आपको बता दूं मैं। अगर आपका फ्रेम अगर कटा हुआ है, चैम्बर का फ्रेम अगर ज़्यादा पुराना हो गया, अगर कटा हुआ है, तो उसके ऊपर क्या करते हैं हम लोग, फिल्टर का जो कपड़ा फटा हुआ रहता है, जैसे फिल्टर का कपड़ा जब चेंज करते हैं तो वो पुराना हो जाता है, कोई कटा पट जाता है कहीं पर, तो उसको क्या इस तरह से काट लेते हैं और इसको क्या फ्रेम के ऊपर लगा देते हैं। इससे क्या होता है, अगर कोई भी अगर उसमें कहीं अगर गैप अगर दिखता है तो कपड़े की वजह से वो दब जाता है। जब चैम्बर टाइट होता है तो ये दब जाता है, तो वो साइड से निकलने वाले जो कचरा होता है वो बंद हो जाता है। कई भाई लोगों को ऐसा आता है कि साइड से कचरा मारता है चैम्बर के बीच से, तो उसकी जो प्रॉब्लम होती है ना इसकी वजह से होता है। आप लोगों को दोस्तों एक ही वीडियो में कई तरह का मैं जानकारी दे देता हूँ आप लोगों को, क्योंकि आप हमारे वीडियो कंटिन्यू देखते हैं, मेरे व्यूवर्स हैं, तो आपको कोई तरह का जो है दिक्कत नहीं होना चाहिए। देख लीजिए अब ये चीज़ जो होता है कंप्लीट होता है प्रोसेस इसका एक्सपेलर का। देखिए हर काम आपको मैं दिखाता हूँ ताकि आप लोग अपना एक्सपेलर जो है सही तरीके से चलाइए। अगर वर्म सेटिंग की जानकारी चाहिए दोस्तों तो भी जुड़ जाइए, क्योंकि वर्म सेटिंग का जानकारी इस समय की तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि आपको मालूम है कि सर्दी का मौसम चल रहा है। ऐसे में अगर हम सेटिंग का ध्यान नहीं रखते हैं तो खाल में तेल जाता है, और जो कमाई का जो तरीका जो हमारा प्रॉफिट है वो सब हमारा जो है नुकसान हो जाएगा। तो इस तरह से जो है ध्यान रखिए और अपने एक्सपेलर को सही कीजिए। आज की वीडियो दोस्तों देखिए मैं आप लोगों के लिए सिर्फ इतना कहने के लिए बताया हूँ कि अगर कोई प्रॉब्लम एक्सपेलर में आता है तो आप मुझसे जुड़ के जानकारी ले सकते हैं, क्योंकि अभी क्या है सरसों के बारे में जानकारी जुटा रहा हूँ। काफ़ी भाई लोगों को सरसों के दिक्कत हो रहा है, तो एक बार सरसों की मंडी के बारे में जानकारी हो जाए, जैसे बंगाल यूपी वाले के लिए, झारखंड वालों के लिए, महाराष्ट्र वालों का भी क्या काफ़ी जानकारी जुटाना बाकी है। जब तक कंप्लीट जानकारी नहीं मिलता तो मैं वीडियो नहीं बनाता हूं दोस्तों, ताकि आप लोगों के साथ कोई धोखाबाजी ना हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद।